दोस्तों क्या होगा कि गांव के सोते हुए कुत्तों के सामने अगर नकली गोरिल्ला बन के जाया जाए तो कुत्ते का क्या रिएक्शन होगा। दरअसल इस वीडियो में आने वाले हैं बहुत मजे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहना। तो दोस्तों चलो अब कुत्तों के सामने चलते हैं, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब कर दो यार। आप नहीं चाहते कि आपका देसी भाई भी आगे बढ़े? भाई मानते हो ना, आप सब्सक्राइब कर दो। तो फाइनली दोस्तों कुत्ते के सामने पहुंच गए हैं। इसके बाद में अब देखते हैं कि कुत्ते का क्या रिएक्शन होता है।